हेलो दोस्तों, आज हम लेकर आए हैं एक घरेलू उपचार। सर्दियों के मौसम में सभी को इस चीज़ की दिक्कत हो जाती है, खांसी जुकाम, और ये उसके लिए रामबाण इलाज है। आप एक बार इसे बनाकर ज़रूर देखें। आप इसे बनाकर स्टोर भी कर सकते हैं। ये खांसी के लिए बहुत बढ़िया दवाई है। आप एक बार इसे ज़रूर बनाएं। आप 1 से 2 खुराक में ही बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। ये मेरा घरेलू उपचार आजमाई हुई दवाई है। मैंने इसे हर सर्दियों में बनाकर रखती हूँ। आपको कितनी भी पुरानी खांसी हो या जुकाम, इससे खाने से आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। चलिए फिर दिखाते हैं इसे बनाते कैसे हैं। इसे हमें लेना है 50 ग्राम सौंठ, 50 ग्राम हल्दी और 25 ग्राम पीपलें, 25 ग्राम काली मिर्च। इस क्वांटिटी में आपको लेनी है और ये सारे सामान आपको पीस लेना है और मिक्स करके आप छान लें। ये मेरे पास सौंठ पिसी हुई थी, हल्दी भी मैंने पिसी हुई ली है और काली मिर्च और पीपले मैंने पीसी हैं। इनको आप मिक्स कर लें और एक बार आप इसे दोबारा इसी तरीके से छान देंगे तो ये पूरा मिक्स अच्छी तरह हो जाएगा। उसे लेना कैसे है ये भी मैं आपको बताऊंगी। आप एक बार इसे बनाकर स्टोर भी कर सकते हैं लंबे समय तक, ये ख़राब नहीं होती है। ये बहुत कारगर दवा है। आप खांसी में एक बार इसे ज़रूर खाकर देखें, आपकी खांसी बिल्कुल गायब हो जाएगी। चलिए इसे हम दिखाते हैं कि खाते कैसे हैं। आपको ये 1 चम्मच शहद लेना है और आधा चम्मच ये हमने पाउडर बनाकर तैयार करा है, ये लेना है और इसे मिक्स करना है और आपको खा लेना है। इसमें आपको क्या करना है, खाने के बाद आपको पानी नहीं पीना है, ना ही कुछ खाना है 1 घंटे के लिए, और रात को लें सोते समय। तो उसके बाद आप कुछ ना खाएं। आप सुबह तक देखेंगे कि आपकी खांसी में काफ़ी आराम है और ये खाने के में टेस्ट इसका अच्छा होता है। बड़े बच्चे आराम से इसे खा लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इस तरीके से आप मिला के इसे खा सकते हैं। ये बहुत बढ़िया दवाई है खांसी की, एक बार आप ज़रूर ट्राई करें। कितनी भी पुरानी खांसी हो आपकी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। इसे बनाने में भी कोई झंझट नहीं है, ये ज़रा देर में बनकर तैयार हो जाती है। ये काढ़े की तरह नहीं, काढ़ा बनाओ उबालो फिर कड़वा होता है पीने में, फिर बच्चे पीने में परेशान भी करते हैं। इस दवाई को बच्चे भी बड़े आराम से खा लेंगे। बच्चों के लिए आप इसे थोड़ी आधी मात्रा कर दें, 1/4 चम्मच दवाई ले लें और 1 चम्मच शहद। छोटे बच्चों को भी दे सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है और खाने में टेस्ट भी अच्छा होता है इसका। बच्चे आराम से खा लेंगे। और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर भी करें अपने फ्रेंडों के साथ। जब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं अगली वीडियो में। और चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें।